सो गाइज, एक पेयर बजीज बर्ड से क्या हम 100 पेयर बजीज बर्ड कर सकते हैं? ये सवाल हर एक बर्ड ब्रीडर के मन में आता है या फिर हर एक बर्ड लवर के मन में आता है कि एक पेयर बजीज बर्ड को हम ब्रीड करा के क्या 100 पेयर बना सकते हैं या उनसे बहुत सारे पेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज इसका जवाब मैं आपको देने वाला हूँ। ऐसा पॉसिबल दोस्तों नहीं है। कारण मैं आपको बताता हूँ क्यों। क्योंकि जब एक ही म्यूटेशन के या फिर एक ही जो ब्लड लाइन के बच्चे निकलेंगे, वो फिर आगे चल के आपस में ब्रीड करेंगे तो कहीं ना कहीं दोस्तों उनकी ब्लड लाइन कमज़ोर होगी और धीरे धीरे कर वो सही ब्रीड नहीं करेंगे और उनके जो बच्चे होंगे आने वाले वो सही पैदा नहीं होंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छी ब्रीड कराएं तो कम से कम 5 से 6 पेयर से स्टार्ट करें और उसके बाद दोस्तों ये ब्रीडिंग सप्लीमेंट फार्मूला जो हम लोगों ने बनाया है, ये अपने बर्ड्स को प्रोवाइड